हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल 24 कैरेट किचन। आज मैं आपको बनाना बताऊंगी मल्टी सीड माउथ फ्रेशनर, जिसमें हमने यूज़ किया है अलसी, सौंफ और तिल। ये तीनों ही चीज़ें हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं। साथ ही साथ इसे एक डायबिटिक पर्सन भी खा सकता है, क्योंकि हमने इसमें सारे हेल्दी सीड्स यूज़ किए हैं। तो आइए देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। मल्टी सीड मुखवास बनाने के लिए हमें चाहिए 1/4 कप तिल, 1 कप सौंफ, हाफ कप अलसी, 1 टीस्पून व्हाइट सॉल्ट, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 2 टेबलस्पून लेमन जूस। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और इसमें सौंफ को रोस्ट कर लेंगे। अब हमारी सौंफ अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में उतार लेंगे। अब हम अलसी को भी रोस्ट कर लेंगे। जब अलसी अच्छे से रोस्ट हो जाती है तो दानों की कुछ इस तरह से चटकने की आवाज़ आती है। इसका मतलब हमारी अलसी रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसे भी एक बाउल में उतार लेंगे। अब हम रोस्ट करेंगे सफ़ेद तिल। जब हमारे तिल अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे और इनका कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा, तब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी रोस्टेड सौंफ और अलसी और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फिर हम ऐड करेंगे लेमन जूस में सॉल्ट और हल्दी पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस मिक्सचर को हमारे सौंफ, अलसी और तिल के मिक्सचर में ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम फ्लेम वापस ऑन कर लेंगे और इसे हमें तब तक रोस्ट करना है जब तक हमारा मिक्सचर वापस ड्राई ना हो जाए। देखिए, अभी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। साथ ही साथ इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। अब हम इसे पैन में ठंडा होने के लिए रखेंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे स्टोर करेंगे एक एयरटाइट कंटेनर में। और हमारा मल्टी सीड माउथ फ्रेशनर तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल।